हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। क्या हालचाल, क्या बोलती पब्लिक। और अपन आ चुके नाश्ता करने के लिए ऊपर छत पे, क्योंकि कपड़ों को इग्नोर करना पीछे वालों को। हाँ मैन जी क्या हो गया? उधर धूप आ रही है, उस तरफ देखने में। इसकी तबीयत खराब हो रही है, देखो इसके सर में जुएं हो रही है, देखो। ये नहाई नहीं है। हमारे घर में कोई नहीं नहाया अभी तक मेरे अलावा, बस मैं ही नहाया हूँ। इसको टाइम ही नहीं मिलता ना। मैं कर दे यार, थोड़े से बाल काट दे। ट्रिमिंग ही करते हैं बिल्कुल। हाँ, मेरे दो मुंह के हो जाएंगे वो तो। पूजा का है, पूजा करूँ? चलो तेरे बाल दिखाइए इसमें, और पहले कितने बड़े थे वो भी बता। यो यहाँ से भी होती है ट्रिमिंग, से भी नीचे नीचे से होती है। नीचे से होती है वो ऐसे करते हैं ना कि वो लेयर्स होता है। अरे लेयर्स की नहीं, वो ऐसे दो मुंह के। अच्छा, एक मशीन भी आती है जिससे पूरा ऊपर से हाँ वही। क्या वो दो मुंह के, सही बात है। वो मशीन अपन लेके बैठे हुए हैं जो हट जाएगी ना। तो वहाँ पे पागल बनाते हैं उसमें से। नहीं, तो वो एक वो सीजर भी तो आती है। टेक्सटाइल। हाँ, तो तेरे है क्या वहाँ पे? देख देख इसको, देख प्रसाद को देख। आती है। भाई तुम्हारे दोनों के वहाँ पे है? मेरे का पता नहीं, लेकिन इनके तो है। बता आपके मुंह निकल है? रहा है इसलिए बोल रही हूँ। कि मैम के हाथ से तो बाल ही नहीं बढ़ते, खुले नहीं बढ़ते सही है। आज स्कूल वाले बच्चे खेलने नहीं आए अभी तक। बोलना क्या? तो फ्री है। अभी फ्री हूँ। नहीं, वो तेरी टेक्सटाइल वाली ये देखो, सही में मुंह आ रहा है। वो तो फ्री है। अभी कटा लेना, तू तो इससे और कटाएगी। टेक्सटाइल काट दे, किसी ने काटेगा, नाटक करता है यही। सीधर का है अभी? अरे दो महीने में ट्रिमिंग करवाओगे तो सही रहेगा ना। एक बात बता जी गाइस, घर पहुंच चुके हैं और मेरा यस्सु यस्सु वो बोलने लगी। पहले बोलती नहीं थी मेरी बहन, अब बोलने लगी मेरा यस्सु यस्सु। मतलब कुछ नहीं आया, मीम सर। अच्छा, आप देखते नहीं हो, सुना। हाय जीजी, हाउ आर यू? I'm fine. What about आज में नुकसान हो गया। क्यों? 3000 रुपए का। क्यों? गाड़ी की चलते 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 चेन टूट गई मेरे। इतनी भयंकर लगी पैर पे जिसकी कोई हद नहीं। के दिन भाई एक्टिवा तो क्या मानेगा, एक्टिवा ऑफ थी। हाँ। मतलब उसकी चाबी ऑन ही नहीं थी, मैंने सेल्फ से स्टार्ट हो गई ऑफ पे। और कितनी दूर चली होगी, कम से कम 500 मीटर चल भी गई। और मेरे को याद ही नहीं कि मैंने चाबी ऑन नहीं करी। और बीच रोड पे जाके रुक गई, और पीछे से गाड़ियां लगा जा रही। मैंने उसको कसका के आगे, चल क्या हो गया, मैं चाबी ऑन नहीं, चाबी ऑफ पड़ी है, लेकिन एक्टिवा चल गई। मेरा यस्सु यस्सु हो गया वो सही में भयंकर ही हो गया। यसूदी बल्ले बल्ले। इसको देखो आप तो बस। भाई सो गई भाई। पता है बहन, देखो बताऊं, गाड़ी देख, पता है गाड़ी तो इस बार से मानेगी। मैं सो रहा था, मैं थोड़ी देर सोया सैलून पे, जरा और सो के उठा और गाड़ी यूं उठाई और यूं चलाई, खड़ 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 कर, मैंने पता नहीं क्या हो रहा है। मैंने थोड़ी सी आगे ली और वो तो अच्छा हुआ स्पीड कम ही थी, पर गाड़ी पूरी झुक गई मेरे पैर पे। अब इतनी भयंकर लगी उसकी, वो जो पैर रखने का होता है ना ब्रेक के पीछे, गाड़ी ऐसे यूं उसकी लगी एकदम। पूरा मेरे बेटी आज तो लफड़ा हो गया। फिर गाड़ी देखी मैंने, चेन वेन मैंने, यार नुकसान हो गया। नहीं डलवाई फिर चेन, इस पॉकेट पूरा। भाई यार मैं बताऊँ, ये गाड़ी तेरे लिए बहुत अनलकी है। जब से आई है ना, या तो हो सकता है कि आप गड़गप कर रहे हो, वो बात अलग है, लेकिन अगर व्लॉग में देख लियो। अच्छा, लेकिन आपको बहुत नुकसान कराया इस गाड़ी ने। मेरे को भी ये लग रहा है। शानू सेन टाइपिस्ट बिना सीपीयू के। देख दिखाऊंगा, एक मिनट दे, एक मिनट में मेरी बहन है ना, एक मिनट देख, पापा की एक्टिंग दिखाऊंगा पूरी।
पापा की नहीं, पप्पू मामा की। पापा की तो मेरे को भी नहीं पता। पप्पू मामा इधर की इधर नहीं। से दिखा दे अरे नहीं, पहले मेरी बहन है ना, एक मिनट, को मेरी कसम है। देख दिखा देख मामा, देखना जरूर। जैसे ये मामा बैठे हुए ये ऑफिस में, जब मेरे पापा के साथ में थे शेयर बाजार में, शेयर मार्केट में, तो ये पड़ा है सामने, ये चल रहा है। तो फोन वो वाले रहते थे, वो ऐसे ऐसे रहते थे। लैंडलाइन। हाँ, पता नहीं कौन से लैंडलाइन। हेलो जी। हाँ, अभी कॉपर का भाव जो चल रहा है वो चल रहा है, देख लो 2000। हाँ कॉपर, हाँ ठीक है। हाँ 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 ठीक है। कितने से काट दूं? कितने से? ठीक है, काट देता हूँ। काट दिया आपको कॉपर काट दिया। हाँ ठीक है। टुनन टुनन। हेलो। हाँ, किसका? गोल्ड का? गोल्ड चल रहा है अभी, ये एमआरएफ ये चल रहा है। हाँ ठीक है, काट दूं? काट दूं। टुनन टुनन। हेलो। हाँ जी, किसका? सिल्वर का? सिल्वर का ये चल रहा है। क्या करूं? खरीद दूं? आपको सौदा खरीद दूं? हाँ खरीद देता हूँ। टुनन टुनन। हेलो। हाँ, पापा मामा को कोई काम नहीं, पापा मामा बेचारे परेशान हो गए यार, कौन से काम में लगा। बाकी मामा की टाइपिंग हाँ भयंकर। भाई यूं चलती थी उंगलियां। ये कंप्यूटर तो यहाँ रहता था सामने, नजर यूं इसके। यहाँ सौदा काट दिया, सौदे को माइनस करके प्लस करके डबल जीरो में जोड़ के डबल जीरो में जोड़ के भयंकर सौदा चलता था यूं। हाँ जी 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 जी, मेरी बात सुनिए। हाँ जी। ये कौन सी शॉर्टकट की दवाई यहाँ पर? ये हमारे वादे रहते थे ये इधर से ये शॉर्टकट यूं गया, ये शॉर्टकट हो क्या रहा है यार। ये वाले बटन बस मामा के यूज में नहीं आते थे, ये वाले। और वहाँ का जो वो था ना, ये बोर्ड, भाई बहन इतना टाइपिंग पापा की भी फास्ट है। सॉफ्ट। पापा की टाइपिंग नहीं देखी मैंने। पापा फोन में टाइपिंग कैसे करते हैं? फोन में तो ऐसे इधर से नहीं, एक उंगली और एक अंगूठा, उधर वाली उंगली इधर वाला अंगूठा। धीरे धीरे करते हैं मामा फोन में तो। तेज ही होता है। और भैया टाइपिंग कैसे करता है फोन में, ये बताएगा अब भैया। नहीं नहीं, वर्ड्स बता। बल्ले बल्ले। मेरा मेरी और हनी की है टाइपिंग तो फास्ट। हाँ ये बात तो है, ले बैठ रही है तू मेरे से? ला जा। लेकिन स्पेलिंग भी सही होनी चाहिए। हाँ नहीं। स्पेलिंग थोड़ी बहुत ठीक ठाक रहेगी। ला जा, मैं फोन का है उधर है। चल ले, चल तू हाय का मैसेज कर इसके व्हाट्सएप पे। ले दे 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 बहन, वो मैसेज कर नहीं, दे। खुद का आईफोन लो ना। नहीं, मेरे तेरी कसम मेरा चार्ज नहीं है, मम्मी कसम। अरे कर भाई, मैसेज कर। वेट, सब चीज की नोटिफिकेशन ऑफ कर दूं ताकि मैसेज एक भी नहीं आना चाहिए बीच बीच में। देख रही है बड़ी पकड़। ला भाई, एक सेकंड रुक जा। दे इधर आना, इधर बैठ बराबर में, इधर बैठ ना। मेरे को मत लेना यार, मेरे फोन को ले लेना। हाँ तेरे फोन को लेंगे, तेरे को नहीं लेंगे। तो इतनी सुंदर नहीं, आ बैठ। आज से तो सुंदर ही हूँ। मैं इतनी सुंदर हूँ मैं क्या? ना के नहीं आई तो इसलिए बहकी बहकी बातें करती है। ऊपर दिखा, अबे ऊपर तो दिखा। टाइपिंग तो नीचे अबे करोगे, तो रुक ऊपर जा, का रुक जा, दिखाऊं? बैठ ना नहीं, बराबर। पूरी ब्राइटनेस कर लो। दोनों पास पास में आओ और जरा। करना किसको फोन है? पास पास में रखो। हाँ। एक दूसरे को ही दीदी, करना आप है। बोलते जाना दीदी, बोलते जाना, एक दूसरे ठीक को क्या करना है, है। मैं मीनिंग बताऊंगी, तुम लिखो। नहीं, मीनिंग नहीं। शानू भैया कहाँ है? गुड्डू हिंदी में है? करोगी या ये मतलब गुड्डू वाले हन्नी वाले नंबर है। यार मेरे को उस तरफ आने दो, इधर तो वर्ड से समझ नहीं। बोलो जल्दी बोलो। रुको बता। डिसअपॉइंटेड। अरे यार ऐसे क्या बता रही, पागल है नहीं, क्या? पूरा तू क्या कर रही है क्या नहीं कर हाँ रही है, ऐसे हिंदी में अच्छा, बात। बात बात। अच्छा, हाय हेलो से स्टार्ट कर दो। हाँ, कैसे भी करो तो। हाय करो। तू कर, तू बोलेगी जो करेंगे अच्छा, ना। हेलो, कैसी है, कहाँ है, कब आई थी, कितनी देर पहले आई थी, खाना खाया, क्यों नहीं खाया, फोन सही नहीं है यार। किसने नहीं खाया, कैसे खाया, क्या क्या खाया, कब खाया, कितने बजे खाया। भैया तेरे रहने दे, उसकी बैंकर है, वो बैंकर कर रही है भाई। अरे यार तो मेरे तो इतनी देर में लिखा ही वो ही नहीं हो रहा। तो तेरी कर तेरे मेरे फोन सेट नहीं ना तेरा यार। ऐसे क्या उसका फोन- फोन उसका है। ले अब ले ले इधर ले नहीं, ले, इससे कर, इससे कर जो टाइपिंग पता चले हाँ बराबर नहीं, से। हाँ, ले, इससे अब कर। बोलो। हाँ ले ले दे, नहीं, वो दे। इससे करो। हेलो अरे, हाय। एक इसमें आपके ना वैसे fox आ रहा है वाइब्रेट इसमें। वाला, वाइब्रेट वाला हटा दो, वाइब्रेट वाले से। तो फिर मैं तेरे को दिक्कत क्या होती बोल रहा ये हूँ? वाइब्रेट करने से क्या आईफोन दिक्कत ले है? आओ। आईफोन में तो और दिक्कत तुझे कोई, इससे फोल्ड से करवा ले, फोल्ड से मेरे जितनी हाँ फास्ट लो, टाइपिंग फोल्ड कर दो दे। रे। फोल्ड दो तो फिर वो वीडियो किससे बनेगी?
और बता रहे, बोलो बोलो जल्दी रुक बोलो आप। ला, आजा तू उससे भिड़, तू आजा मेरे भाई इसमें बहुत ज्यादा फॉक्स आ रहे, दिख ही नहीं रहे। काँप रहा है भाई यार। से। ले बोल। थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर तू तेरे इतनी फोन इतनी की। जल्दी जल्दी मत हाथ बोल, काँप रहा है। थोड़ा सा स्लोली हाँ बोल। थोड़ा आप तू भी तेरा धीरे बोलो। हाँ, तू तेरा क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, रोटी क्यों खाई, क्यों नहीं खाई, होने दे। ये ले वो पूरा तो केक। तुम लोग फास्ट फास्ट करो ना, तुम्हारी गलती हाँ है। बोल। तू है ना, या तो इसमें वॉलपेपर सेट कर या कुछ, रुक जा। इसको इसकी ब्लैक कर दे brightness- थीम को, रुक जा नहीं ब्लैक कर देता हूँ वॉलपेपर। मैं करूँगी हाँ, ब्लैक यार। वापस मेरी भी। ब्लैक डाल दे। नहीं तेरा तो बिल्कुल क्लियर है, तू तेरा रहने दे। सेट। हाँ कर दे। ओके। अरे ये वाला हाँ, ठीक है। बस। बस ठीक है। चल ठीक है, दिख रहा है ना सब, देख। हम्म, अरे इधर रहने दे ये तो। चलो स्टार्ट वही हाय हेलो से। नहीं जो भी मर्जी, कुछ भी बात, कोई बोल, बात तू भी बोल दो ना, बोला। कोई बात ठीक बोल है, दो। मेरा कल पेपर था, मेरा पेपर ये अच्छा ऐसे नहीं थोड़ी हुआ। अब इतना- इतना यार हद है यार, अब तन्नू, रैंडम तू वर्ड्स, बता, रैंडम वर्ड्स में पता चलता है ना। रैंडम में बोलना है। हद है, तो रैंडम वर्ड्स ही बोल रही हूँ ना। पेपर से स्टार्ट हो, मेरा पेपर था, कैसा हुआ क्या नहीं हुआ ऐसे करके। हाँ, हाँ, ऐसे पेपर धीरे। कैसा हुआ, कितने बजे से था, कौन सी डेट को है, रिजल्ट कब आएगा। अरे तेरी भैंस क्या कहो, ये आ- नहीं आ रहा है, वो भी तो फिर मैं तेरे को अरे क्या बोल रहा हूँ? और ये देखो, अब ये देखो, ये क्या लिखा? जॉन सीना बुआ बुरा बुरा। ये क्या लिख रहा है? तो अब तू नहीं बता। हाथ कांप जाते हैं, कोई चीज करते हैं ना वही ऐसे। तो मेरे भी हाथ कांप जाते, मेरे हाथ कांप रहे इसलिए तो नहीं लिखा जा रहा। चलो काप गए, दोनों के हाथ हो तो गए। विनर कौन हुआ है? मैं- विनर ये थी, मैं। नहीं तन्नू। वो थी, तन्नू थी। तन्नू नाटी नहीं आई इसलिए विनर थी। चलो हाँ जी गाइस, फ्री हो चुके हैं और अब कर रहे हैं सोने की तैयारी। तो आज का व्लॉग आपको कैसा लगा, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कल मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम।